हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ विपिन गुजेला और आज बहुत ही ज़्यादा खतरनाक वाली वीडियो आने वाली बिकॉज आज मैं आया हूँ एक ऐसी जगह पर, टाइटल आपको पता लग ही गया होगा। बिकॉज मैं यहाँ पे आपको एक से एक गाड़ियाँ देखने को मिलेगी और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बिकॉज मैंने अपनी लाइफ में मैंने क्या, शायद आप लोगों ने भी 99% लोगों ने भी नहीं देखी होगी ऐसी गाड़ियाँ। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ इतनी महंगी से महंगी गाड़ियों, कौन कौन सा मॉडल है, सब कुछ। तो मेरे साथ ज़रूर बने रहिए और गाड़ियों को एंजॉय करना। मैं ज़्यादा शायद ना बता पाऊँ बिकॉज गाड़ियों की इतनी नॉलेज नहीं है, बट हाँ मुझे नई नई गाड़ियाँ देखना बहुत अच्छा लगता है और बिल्कुल बहुत क्लासिक रॉयल्स गाड़ियाँ आपको देखने को मिलेंगी। एक से एक इंडिया में तो ऐसी गाड़ियाँ बिल्कुल भी है नहीं। तो एक से एक गाड़ियाँ, ये बहुत वर्ल्ड का सबसे बिगेस्ट एक्सपो, ऑटो शो एक्सपो है, जहाँ पे अभी इसकी टिकट वगैरह मैं लूँगा। तो लेट्स गो फॉर इट। तो जैसा कि आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा भीड़ हो रखी है। वहाँ से टिकट काउंटर है उस तरफ और यहाँ से स्टार्ट होगा पूरा है। यहाँ पे जो भी एक से एक गाड़ी और ये तो अभी जस्ट एक छोटा सा टीज़र है। अभी तो आगे देख जाओ, एक से एक गाड़ियाँ हैं। तो सिर्फ में ऑलमोस्ट 20% ही मैंने कवर किया। अभी बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, बहुत सारे इसमें मैं बातें कम और आपको सिनेमैटिक शॉट ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो और मुझे बताना, और जिसको भी अच्छे लगे तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, सब्सक्राइब जो भी है नहीं। और मैंने एक अपना गिव अवे का चालू किया हुआ है, नीचे जाइए लिंक पे, जो भी फर्स्ट टाइम देखें इस वीडियो को। और मैं ये बताना चाहूँगा कि यार जो भी ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए भी मैं गिव अवे करूँगा, बट उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दिस। और ऐसी खतरनाक वीडियोज़ आती रहेंगी, तो इन्जॉय करना पूरे इस ब्लॉग को।
सबसे ज़्यादा जैसे अलग खड़ी की गई है और उसे इतनी ज़्यादा प्राइजेज वगैरह अवार्ड वगैरह इतने ज़्यादा उसे मिल चुके हैं। और आप खुद मुझे देख के बताना कि और प्लीज़ उसके लिए तो लाइक करता है बिकॉज वो सबसे ज़्यादा पूरे ये समझ लो वो 10 गाड़ियाँ एक तरफ और वो वाली गाड़ी एक तरफ और प्लीज़ इतना ज़्यादा बोर्ड यूज़ किया गया है, आप देख के खुद हैरान हो जाओगे। और उसका गिनीज बुक रिकॉर्ड में खाना तो एंजॉय